हेलो फ्रेंड्स। हेलो बच्चों, हाउ आर यू? कैसे हो आप? आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने चैनल पे। आज हम लोग पढ़ेंगे, सीखेंगे बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। तो आइए शुरू करते हैं, सीखते हैं। पहला पक्षी है स्पैरो। SPARROW। स्पैरो मीन्स गोरैया। स्पैरो मीन्स गोरैया। स्पैरो मीन्स गोरैया। नेक्स्ट है कुकू बर्ड। CUCKOO। कुकू। कुकू बर्ड मीन्स कोयल। कुकू बर्ड मीन्स कोयल, मीठा बोलती है ना कोयल। नेक्स्ट है डव। DOVE। डव मीन्स फाख्ता या सफ़ेद कबूतर। डव मीन्स फाख्ता या सफ़ेद कबूतर। नेक्स्ट है किंग फिशर। KING। किंग FISHER। किंग फिशर मीन्स नीलकंठ या राम चिरैया। किंग फिशर मीन्स नीलकंठ या राम चिरैया। पार्टीज। PARTRIDGE। पार्टीज मीन्स तीतर। पार्टीज मीन्स तीतर। क्रो। CROW। क्रो। क्रो मीन्स कौआ। क्रो मीन्स कौआ। नेक्स्ट है क्रेन। CRANE। क्रेन। क्रेन मीन्स सारस। CRANE। क्रेन। क्रेन मीन्स सारस। क्रेन मीन्स सारस। आउल। OWL। आउल। आउल मीन्स उल्लू। आउल मीन्स उल्लू। नेक्स्ट है ओस्ट्रिच। OSTRICH। ओस्ट्रिच मीन्स शतुरमुर्ग। ओस्ट्रिच मीन्स शतुरमुर्ग। ओस्ट्रिच मीन्स शतुरमुर्ग। नेक्स्ट है हैन। HEN। हैन। हैन मीन्स मुर्गी। हैन मीन्स मुर्गी। हैन मीन्स मुर्गी। हैन मीन्स मुर्गी। डव। DOVE। डव। डव मीन्स फाख्ता या सफ़ेद कबूतर। नेक्स्ट है पिकॉक। पिकॉक। पिकॉक हमारा राष्ट्रीय पक्षी भी है। PEACOCK। पिकॉक मीन्स मोर। पिकॉक मीन्स मोर। पिकॉक इज अवर नेशनल बर्ड। नेक्स्ट है पैरट। PARROT। पैरट। पैरट मीन्स तोता। पैरट मीन्स तोता। पैरट। PARROT। पैरट। पैरट मीन्स तोता। नेक्स्ट है स्वान। SWAN। स्वान मीन्स हंस। स्वान मीन्स हंस। स्वान। स्वान मीन्स हंस। नेक्स्ट है हिरॉन। HERON। हिरॉन मीन्स बगुला। हिरॉन मीन्स बगुला। हिरॉन मीन्स बगुला। ओके, like and subscribe our channel and comment and share it. Thank you. Bye bye. See you. Meet again tomorrow.